বলছিল এখন 19 তারিখে কাটাটা সিট খালি ছিল বলছিল আর 19 তারিখে থেকে 22 তারিখে আমার মেয়ের পরীক্ষা হবে না 22 তারিখে পরীক্ষা দেবো তবে যাবো আমি তার জন্য 24 করেছিল এবার এদিকে তোমার যদি 10 তারিখ বলছিল মেয়ের 8 তারিখ বলছিল 10 তারিখ যাবো তাহলে 1 তারিখ তোমার জন্য দিতে পারা যাবে না কিন্তু মনে হচ্ছে बोल भाई ये भाई जो बोल रहे सुना नहीं एक ऐसा है ना कुछ है ना कुछ नहीं लिख दे तो दे एकदम सुना नहीं खबर के रखो ना लाइट चल रहा हाँ लाइट जल रहा है कनेक्ट है ना कौन है ना मोबाइल से है ना अच्छा ना दारिया से भी फोन पे हम तो बोला कौन कर रहा है यहाँ पर क्या चल रहा है ये तुम्हें छाड़ना पड़ता है तुम मुझे करंट है ना अबे वादा सामान चाहिए नंबर अभी गलत है तो ये वाला उठा दे हाँ, चलिए